हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल लाइफ इज़ ऑसम हैनान टेरेस। ये हमारे एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट थी कि मुर्गियों का घर बताओ। देखें, ये हम लोग ने ओनली वुड एंड रस्सी और जाली लगाकर बनाया है। यहाँ पर देखें हमारा मुर्गा। इसके ऊपर हम लोग ने एक तारपोलिन बिछा के रखी है ताकि इन लोगों को ठंड और बारिश से बचाया जा सके, नहीं तो ये गीले हो जाते हैं। तो इसका पूरा राउंड मारते हैं और देखते हैं। देखो, ऐसे हम लोग ने बड़ी तारपोलिन रखी है। ये बड़ा है बट नीचे कुछ भी नहीं है, एनीथिंग कुछ भी नहीं है। देखो, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे चूज़ों के लिए हम लोग ने दाने का बॉक्स भी बना के रखा है। फ्यूचर में अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। ये हमारे सेकंड बैच के चूज़े हैं, 7 है ये। देखें, और यहाँ पर हमारा बड़ा वाला मुर्गा। देख सकते हैं आप। तो अभी और एक राउंड मार के बता देते हैं आपको। देखो, ये एकदम सुस्त है बच्चे। आपको इन लोगों की केयर भी करनी पड़ेगी, पानी दाना सब देखना पड़ेगा। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको कोई भी सवाल हो या डाउट हो तो ज़रूर से पूछें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये हम लोग ने, और एक बात बता देती हूँ, ये हम लोग ने बैम्बू के लकड़ियाँ होते हैं ना, उसको यहाँ पर बंधा है। तो नीचे तो खाली ही है, कोई नहीं है। और देख सकते हैं आप। अगर आपको और भी वीडियोस चाहिए फार्मिंग के बारे में तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल पे बने रहिए। ठीक है दोस्तों, गुड बाय।